हेलो गाइस, आप लोगों को एक चीज़ दिखा रहे हैं आज जो हम डिज़ाइन बनाए हैं। डिज़ाइन अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो में लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, मज़ा आने वाला है। गाइस, मेरा यही मशीन है, इसी से हम डिज़ाइन काटे हैं। इस मशीन का नाम है राउटर। आप लोग क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा हमें। अब डिज़ाइन देखिए गाइस, डिज़ाइन कैसा लग रहा है। यही डिज़ाइन काटे हैं। डिज़ाइन अच्छा लग रहा है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। हम लोग के देहात में बोलते हैं इसको दुल्हनिया डिज़ाइन। आप लोग क्या बोलते हैं सो बताइए। कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा कि दुल्हनिया डिज़ाइन है या फिर ये कौन सा डिज़ाइन है, हमें ज़रूर बताइएगा। ठीक है, आप लोग वीडियो को बने रहिए लास्ट तक, वीडियो में मज़ा आने वाला है।